कितनी अजीब बात है ना, जब तू मेरे पास थी तो हर दम पे ये सोचता था कि क्या मैं तेरी कदर नहीं करता, पर जब आज तू मेरे पास नहीं तो ये एहसास होता है कि कदर तो हमेशा से ही थी, पर मुझे इन आंखों के यकीन ने अंधा कर दिया था। भला क्या पता था कि ऐसा भी कुछ हो सकता है। मेरा तुमसे अलग होना इतना ही नामुमकिन था जितना तेरा मुझसे नफरत करना। बैठा हूँ ठंडी जमीन पर, आंखों में तेरी एक डिंपल वाली हंसी, हाथ पर तस्वीर है जिसे देखकर हर दम पर तेरे चेहरे पर आने वाले बाल मैं तेरे कानों के पीछे लगा देता हूँ। मोबाइल में फ्रैंक कॉल में तेरा नाम डाल दिया है, शुरू करके बड़ा खुश हो जाता हूँ, और जब आसपास कोई नहीं होता तो मन बहलाने के लिए दो चार बातें भी कर लेता हूँ। तेरी पायल अब मेरी हाथों में बंधी रहती है, एकदम वैसे ही, बस घुंघरू जरूर निकाल लिए हैं ताकि तेरी मौजूदगी का यकीन तो हो पर एहसास नहीं। याद आती हैं तेरी वो मनगढ़ंत कहानियाँ जो रोज रात तू मुझे सुनाती थी हंसी से, बेबी सो गया क्या पूछकर एक गुड नाइट किस दे जाती थी। तू सुलाती थी तो सो जाता था, अब तू नहीं सुलाती तो ऐसा लगता है मेरी नींद ही सो गई। ओ मेरी प्यारी सी बच्ची, भीड़ में कहीं खो गई है। जब भी तेरी बहुत याद आती है ना, अपने तकिए को बहुत जोर से हक कर लेता हूँ, मगर ये तो मुझे वापस गले ही नहीं लगाती। देखना इसको डांट दे, बोलना इसे तंग ना करे। गाने नहीं सुनता हूँ मैं और ना ही अब सुन पाता हूँ। अब ना ही हर चीज से तू जुड़ी है, ना ही हर चीज में तू बसी है, दिल में कहीं फांसी सी फंसी है। याद आती है वो गली मुझे जहां मैं आया करता था, खुद कॉफी शॉप में खड़े होकर तुझे बालकनी में बुलाया करता था। गली तो अब भी वही है, दुकान भी वही है, बस भीड़ बहुत हो गई है, अब मेरे लिए जगह ही नहीं है। अभी अभी तो राह मिली थी कि मंजिल ही खो गई। आई मिस यू सो मच।